ईगल एक ऐसा पक्षी है जो अपना पेट भरने के लिए किसी भी दूसरे पक्षी पर हमला कर देता है। ईगल की आंखें बहुत तेज होती है। ये 3 किलोमीटर की ऊंचाई से भी अपना शिकार देख लेता है और दुनिया में ऐसा कोई पक्षी नहीं है जो ईगल की बराबरी कर सके। लेकिन क्या आपको पता है ईगल की जिंदगी में भी एक ऐसा समय आता है जब ईगल खुद ही मरने पर मजबूर हो जाता है। दरअसल उम्र बढ़ने के साथ साथ ईगल के चोंच और पंजे भी बड़े हो जाते हैं, जिससे उसे शिकार करने और खाना खाने में बहुत दिक्कत आती है। इसलिए ईगल को किसी पथरीली जगह पर जाकर अपने पंजे और चोंच को तोड़ना होता है। अगर इतना दर्द सहने के बाद ईगल जिंदा बच जाता है तो वह अपनी जिंदगी के 40 साल जीकर ही मरेगा।